In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust. नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको लेके जा रहे हैं जबलपुर की बहुत फेमस जगह। आई होप सो आप लोग जानते होंगे कि कौन सी जगह बहुत फेमस है जबलपुर की। तो आज हम आपको दिखाते हैं जबलपुर का भेड़ाघाट धुआंधार फॉल। तो दोस्तों, ये है भेड़ाघाट का छोटा सा मार्केट, जहाँ पर आप तरह तरह की चीज़ें देख सकते हैं, जैसे कि संगमरमर की मूर्तियाँ, संगमरमर के शो पीस और बैग्स। यहाँ तक कि आप यहाँ पर संगमरमर के शो पीस पे आप अपना नाम भी लिखवा सकते हैं। In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of. तो दोस्तों, हम आ गए हैं भेड़ाघाट में, संगमरमरी वादियों के बीच में ना। तो अब आप देख सकते हैं मां नर्मदा की आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी। तो आपको थोड़ा सा बैक कैमरे से व्यूज़ दिखाती हूँ। वीडियो ले लो, वीडियो। गर्मी नहीं लग रही ना? अरे नहीं ले जा रही भाई। हटो ना। ये दोनों आशा करती हूँ आप सभी को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा, और भी इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए बने रहिए नम्रता भंडारी यूट्यूब चैनल में। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार। मिलते हैं अगले वीडियो में।